चिकन डिनर और आपको मुबारक है, मैंने मेरा चिकन डिनर दे लिया और इस बात पे तो खुशी बनती है। मैंने क्या रोज़ाना मैं मेरा चिकन डिनर लेता हूँ और लेता रहूँगा। और अब मैं आपको बता सकता हूँ कि अब मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इस वीडियो में मैं मेरा चिकन डिनर ले लिया है। और अगली वीडियो में बताइए कि मैं कौन सी वीडियो बनाऊँ। कैसे हो दोस्तों, आज की वीडियो में हम फिर आए हैं एक नई गेम के साथ, पबजी। और इस गेम में हम खेलेंगे फर्स्ट पर्सन व्यू और इन दोनों जगह पे। अब हमने रिक्वेस्ट आई थी, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई कि पबजी में वीडियो बनाओ, पबजी पे वीडियो बनाओ। कौन खेल रहा है, सब बुला लेते हैं, पता नहीं कौन है। चलो आज हम खेलेंगे फर्स्ट पर्सन व्यू में। थर्ड पर्सन व्यू बता तो फर्स्ट पर्सन व्यू में आपको आंखों से नजर आता है और थर्ड पर्सन व्यू से आसानी वाले जो तो आपको देख रहा होता है उससे नज़र आता है। तो आज मेरा आउटफिट तो देखें यार, क्या कपड़े पहने हैं मैंने। AK-47 में फेवरेट गन है, मेरे से रिजेक्ट हो गया है। तो गेम शुरू करें या ये ले लेते हैं, कुछ मिल ही जाए। तो इतना सारा सामान। तो इसको खोलते हैं। आउटफिट फॉर सिंपल जूते मिले हैं यार। और मेरे पास मल्टीप्लेयर 2 ये SD कार्ड और ये SP कार्ड है, इसको भी मैं यूज़ करूँगा, एक यूज़ करूँगा। बूट्स नहीं मिले, मुझे नहीं चाहिए। तो अब शुरू करते हैं हम। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं हम और मैच को स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले हम सब कुछ तैयार कर लिया हमने और हम खेलने के लिए तैयार। और मुझे पता चला है कि मेरी वीडियोस में काफ़ी सारे सॉन्ग की वजह से मेरी आवाज़ कम आने लगे, इसलिए मैं थोड़ा ऊंचा बोलूँगा ताकि स्पीकर में अच्छी तरह पहुँच जाए। और थोड़ा सा मोबाइल को दूर रखूँगा स्पीकर से ताकि माइक में सही से बोल सकूँ और स्पीकर तो थोड़ा दूर रखूँगा ताकि बाइस ठा करके कानों में ना बजे। वाह क्या कपड़े पहने यार। अच्छा मेरा आउटफिट पसंद आया ना, आउटफिट ऑफ पबजी। टेल मी इन द कमेंट्स एंड टेल मी माई पबजी टैग नेम इज Siraj Ahmed #1। यू कैन ज्वाइन मी, यू कैन मेक वीडियो, आई विल मेक वीडियो विद यू, ओके। तो हम मुझे अपना टैग नेम बताइए या आप मेरा टैग नेम यहाँ से देख लो, ऊपर लिखा होगा यहाँ पे, तो वहाँ से देख लो। मैच शुरू होने वाला है, वहाँ से देख के मेरी फ्रेंड बना ली। मैं एक्सपेक्ट कर लूँगा यार, क्या हो गया मुझे, एक्सेप्ट कर लूँगा कि क्या करना है। ओह शूटिंग रनिंग, अच्छा तो कहाँ जाएँ ये जगह पे। आज तो मैंने लेके आना है, आज तो मैंने बिना मेरे चिकन डिनर लेके आना है। अगर मैं लेके आया तो आपकी मर्ज़ी से एक वीडियो बनाऊँगा, जो आप कहेंगे वो वाली वीडियो बनाऊँगा। तो सोच रहे हैं छोटा सा घर है, यहाँ पे चलते हैं, यहाँ से कुछ अच्छा मिले, चलो इसके साथ चल जाते हैं, कोई बात नहीं। तो ये कौन है, अब्दुल्ला मालू, पता नहीं कौन है, अननोन बंदा है और हमें पता नहीं है। और इसकी बार बार स्पीकर की तार हिल जाती है, सॉरी, तो इसलिए आपको थोड़ी सी नहीं होगी। तो कहाँ जा रहा है, मेरी एरिया के पास ही जा रहा है और 3 लोग जा रहे हैं। आज तो मैंने जो भी आया ना, आज मैं उनको गन से नहीं मारूंगा, जो वहाँ पे माल्टे शाल्टे पड़े होंगे ना, बस बैंडेज उससे ठा के मारूंगा। बैंडेज ये बस स्टिक है, ठा ऐसे घुसा के मारूंगा, उनका खून निकलता रहेगा, खून निकल जाएगा तो बैंडेज नहीं उठा पाएंगे। आज तो मेरा चैलेंज है कि आज मैं बिना चिकन डिनर लेके आऊँ। अनफॉलो कर देते हैं और फटाफट जाके बंदूक ले लेते हैं, क्योंकि मुझे बंदूक नज़र आ रही है। बंदूक में पता नहीं क्या कुछ पड़ रहा है ऊपर। और मैंने चोर देख लिया, नहीं चोर मेरी बंदूक न लेना। घूमने फिरने आ जाओ, वहाँ जाते ही नहीं है।
जाती ही नहीं। ओ मैं क्या जाना हूँ, किधर जाना है? ये क्या, ये कैसी अजीब सी जगह है। पबजी में हम बड़ी कंटेनर में छलांग मार के नहीं चल सकते, ये बुरी बात है। और नॉक्ड बाय भी हो गया यार, ये मेरे प्लेयर से अजीब से हैं। अब स्मोक गन उठा के मुंह पे मार दूं, बताएं? स्मोक गन ग्रेनेड इसके मुंह पे मार दूं या नहीं? जैसी गन से मारूं? कहाँ पे? वो 3 लोग थे और वो 1 लोग बंदा था, फिर भी मरना ही है इनको। मेरी नकल से इस एरिया में आ गए, कैसी की टैसी आए कैसे? तो और क्या है, देखते हैं जी। पुराने ज़माने के स्टाइल के हैं, गन्ने शने पड़ी हुई इनके पास। आते बंदे गए, 2 बंदे पूरे गए हैं भाई। कोई अच्छा तरह से खेल ले करो, आते ही गए। देखा मैं पीछे कोई आ रहा है, मैंने आवाज़ सुनी अभी। ओ नहीं नहीं नहीं, कहाँ? ओ मेरे पीछे खड़ा था यार, मज़ा खराब कर दिया यार। यहाँ पे ये इसी बंदे ने बाकी प्लेयर्स को मारा था, मुझे पता ही नहीं चला। आप लोगों को नजर आया? नहीं, हम दोबारा स्टार्ट करेंगे, हम दोबारा स्टार्ट करेंगे। और इस बार तो हमने विनर चिकन लेना है। वीडियो शायद लंबी हो जाए, ये मैं नहीं कह सकता, क्योंकि ये जो क्लासिक मोड खेल रहा हूँ तो उसमें वीडियो तो लंबी होती ही है, चाहे जितनी मर्जी कर लो। तो आज तो मैंने इनके मुंह पे ऐसा माल्टा उठा के मारना है ना, याद रखेंगे। आते ही शोर ना करो। पहला प्लेयर भी बहुत तंग करता है भाई, कुछ तो दे करो, हाथ में गन चेन देते ही करो, देते ही नहीं। तू कौन है? जा। ओ ये तो मेरा प्लेयर है, बात बता। पर लड़की ने से बाल क्यों रखे हुए हैं? बंदा हो के लड़की ने बाल रखे हुए हैं। तो ये उछलते हुए यार, इसको मैं उछल के छलांग मार के मारूंगा। ये बच गया, ये भाग गया। तो घर जैसे मुंह लगा के आया। आगे वाला बंदा देखा था आपने? पता नहीं देखा या नहीं देखा। चल रहे हैं, वहाँ पे इतना टाइम नहीं कि फजूल काम लगे। वैसे भी इतना फजूल टाइम नहीं है हमारे पास, पबजी खेलने का टाइम है हमारे पास। तो हम यहाँ चलते हैं, यहाँ पे शायद बंदे होंगे, पर आज तो कहीं 10 किल्स या 5 किल्स तो करने हैं, 10 to 5 किल्स तो करने हैं। वैसे मैं यहाँ काफ़ी दफ़ा विवाना का चिकन डिनर ले लेता हूँ, और इस बार थोड़ी पता नहीं क्या वो अचानक से मुझे बंदे मार रहे हैं। और दूसरा ये है कि मेरा मोबाइल फ़ोन जिस पे मैं खेल रहा हूँ वो भी हीट अप हो चुका है, बहुत ज़्यादा हीट अप हो चुका है, जिसकी वजह से वो तो ऑयल हो गया, जिसकी वजह से उसने मारा कैसे मुझे गुस्सा आ रहा अभी भी। यार बंदा खड़ा हो ना, ऐसी ही मारनी थी ना, शॉर्ट गन थी। अब यार आज तो हम कैच खेलेंगे, कैच खेलूंगा मैं, कैच ग्रेनेड के साथ कैच खेलेंगे। एनिमी और मैं कैच खेलेंगे ग्रेनेड के साथ, देखते हैं कैसे खेलता हूँ, कैसे खेलेगा। ऐसे ग्रेनेड फटेगा ना उसके हाथ में। और प्लेयर ने मुझे धक्का मार के बाहर फेंक दिया। ओ लो, मैं गलत जगह उतर गया हूँ। चलो अब दूसरी साइड चलते हैं, वहाँ पे चलते हैं। ये जाना ही था यार, मैंने गलत जगह मैप लगाया। मैं भी ना वो कम्युनिटी के चक्कर में ये भी बड़ा नुकसान होता है। अब इतनी दूर हुआ, फटाफट गन उठा के अब चलते हैं यहाँ से, मैं इससे पहले मेरे सारे लोग मुझे कुछ चूहा बना जाए। ठीक है, और गाड़ी मिल गई, गाड़ी चलती हुई है, ऐसे खराब करके रखी हुई है। खराब गाड़ी रखती आते हैं ये, शर्म नहीं आती इनको।
सही गाड़ी तो रंग शंग तो करा दे करो अच्छी तरह। इंजन तो नया है ना, पेट्रोल भी नहीं होना, खाली गाड़ी है खराब सी। या ये ढांचे क्यों रखो, ये अच्छी गाड़ी रखो। चलो हम यहाँ पे जाना है। इतनी जल्दी मार भी लगी और मैंने अभी तक बंदूक भी नहीं ढाई। यहाँ पे कुछ होगा। इंफॉर्मेटिव स्कोप मिल गई। गन तो दे दो। ये गन नहीं देते, कैसे गंदे लोग हैं। पेट्रोल मिल गया यार, गाड़ी तो दे दो। बस तो जाऊंगा। ये हुई ना बात, छोटी सी गन है यार, अच्छी वाली गन देने का इनका इरादा ही नहीं है। कंफ्यूज लोग हैं ये। खोल जैसे कुछ रखा है। चलो अब यहाँ से चलते हैं। रास्ते में कोई बंदा मिला, उसको मार के सामान लेने गई थी, मेहनत करके जमा किया होगा उसने, सारा हम उठा लेंगे। मिले तो सही एक दफ़ा। सामने कुछ घर आ रहे हैं, अभी रेड जोन आने में 3 मिनट पड़े हैं और 3 मिनट से पहले हमें वहाँ पहुँचना है। और हम थोड़ा दूर हैं, बहुत ज़्यादा दूर हैं। हमें कम से कम बाइक शाइक चाहिए होगी। आस पास कोई बाइक है? ओह, कोई किसी ने बाइक रखी है? नहीं। और है ना काम की चीज़, स्नाइपर। स्नाइपर है ना? जी स्नाइपर है। ये अपने आप को मारने वाली स्नाइपर मैंने पहली दफ़ा देखी है। ऐसी स्नाइपर जिससे हम अपने आप को मार सके, और इसमें लगती भी नहीं है कुछ भी। फॉर्मेटिव स्कोप है तो सामान पूरा नहीं है मेरे पास। मैं इस गन को बेच देना है। वो AK-47, माय फेवरेट गन इन द वर्ल्ड। ज़्यादा क्या यार, ये गन अच्छी है। तो चलते हैं अब। कौन है कौन है? चलो मर गया, अच्छा हुआ, ज़्यादा मारता था। और मार। ये ले, पीछे खा, पीछे पीछे मर जा। मरते नहीं है ना हम लोग। ये वाली गन रखेंगे हम उसके पास। पीछे वाले सामान भी इसके पास था ना पूरा। तो चलते हैं। वक्त पे पहुंचना मैंने वहाँ पे। दवाई शाई खा के चलेंगे, नाश्ता करके चल देते हैं मेरे घर से। चलो भागते हैं। तो सॉरी, वीडियो ज़्यादा लंबी हो सकती है, तो आज कुछ करेंगे। 100 में से 89 पीपल मर भी गए हैं और हमें पता भी नहीं चला। उस बंदा यहाँ आया कैसे? मेरे ख्याल में वहाँ कोई है। आगे देखते हैं। ओह नहीं, वो तो सिर्फ गाड़ी रुकी थी। देखो वहाँ पे गन छन, वो मतलब है कि कुछ गाड़ी शाड़ी खड़ी है। तो चलते हैं अब आगे स्पीडी से, क्योंकि 50 सेकेंड के अंदर अंदर आने वाला है रेड जोन। चलो भागो। कहाँ पे गाड़ी है? यार कोई गाड़ी नहीं रखते यार। कोई गाड़ी, मोटरसाइकिल। चलो मोटरसाइकिल चल जाएगी। कुछ भी नहीं रखा उन्होंने। भागना होगा अभी 25 सेकंड्स के अंदर अंदर ये रेड जोन शुरू होने वाला है, और भी पहुंचने में थोड़ा टाइम लगेगा। अगर मैं इसी तरह चलता रहा तो ये टाइम, ये आप मिनट्स देख रहे हैं यहाँ पे, ये देखो ये जो ये टाइम लगा हुआ वहाँ पे 8 मीटर दूर तक भाग के जाना है। और ऑटो रन चल रहा है और हमें ज़रूरत नहीं है भागने की, तो ऑटो रन से इंसान इस रन खुद जाएंगे। तो ऑटो रन ही सही, ऑटो रन ही सही।
ऑर्डर रन ही सही। अगर यहाँ पे कोई नज़र आना नहीं है हमें, आसपास देखने में क्या है, देख लूँ कि आसपास मेरे साथ आ तो नहीं रहा। क्या लगनी किसी ने मुझे गोली मारी, मैं ऐसे निखन पीछे आ रहा हूँ। लग रहा था यहाँ पीछे यार, मेरे पास गन्स भी नहीं है। यार ये मेरा मरने का इरादा नहीं है। चलो चलते हैं। हम पतली गली कर लेते हैं। तो 85 people are dead now, so we have to go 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 go। कौन शूटिंग कर रही थी दादा? भागने का टाइम है ये, रनने का टाइम नहीं है। भागो, मुझे पता चला कि मैं यहाँ हूँ तो मेरे कच्चा चबा जाना है। ये कहीं है, ये पता नहीं कहाँ छुपे हैं। तो मैंने थोड़े सीन्स कट कर दिए थे ताकि आप टाइम ज़्यादा भी ज़ाया ना हो। तो मैं उठा लेता हूँ, यहाँ कुछ होगा। मतलब स्कोप, मुझे गाड़ी वहीं पे मिल गई थी, वहीं रास्ते में पड़ी खड़ी थी। तो मैं थोड़ा सा सामान, यहाँ सेफ जोन के अंदर पहुँच गए हैं हम। तो मैं यहाँ पे कुछ सामान ले लूँ, तो उसके बाद मैं फिर कट कर दूँगा। तो मैं इसको अब भाग के जाता हूँ। तो ये मेरी गाड़ी है जिसमें मैं आया था। तो अभी 70 मिनट्स ही हो गई और 70 किल्स हो चुके हैं। तो अभी मुझे एक ही किल की है, वहीं से चल रही है और ज़्यादा वो भी नहीं हुआ। अब मैं और गन्स ले लेता हूँ ताकि ये बाद में मसला ना बने। ग्रेनेड है यहाँ पे, ग्रेनेड भी नहीं है, एक भी ग्रेनेड नहीं है। ये बात अच्छी नहीं है यार। और किसी और की गाड़ी यहाँ खड़ी है और उनके पास एक बुलेट थी, वो भी ख़त्म होने वाली है। तो मैं क्या कर सकता हूँ? तो मुझे अब यहाँ जाना है। तो मैं इसको कट कर देता हूँ। तो रेड जोन शुरू हो चुका है और मुझे गाड़ी और मिली है यहाँ पे। तो मैं अब इसको यूज़ करूँगी, इसमें फुल पेट्रोल है। चलो अब यहाँ से निकलना थोड़ा बेवकूफ़ी है क्योंकि किसी वक्त भी मेरे पर बॉम्ब गिर सकता है। यार व्यू देख रहे हैं यार, कितना मज़ेदार व्यू है यार। यार यहाँ पे तो पूरी फैमिली आनी चाहिए यार, छाँव भी है। और ये देखो, वाह, सॉरी, ये जगह आनी चाहिए। यहाँ पे बूमाबारी हो रही है, इसका मतलब यहाँ पे कुछ लोग हैं जो आदमी। और ये नज़ारा पूरा अच्छा है, मुझे तो बस पसंद आ गया। आप पसंद आए ना आए यार के ऊपर डिपेंड करते हैं। देखते हैं आसपास है। तो दूर दूर तक मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा। चलो चलते हैं। तो मैं इस घर में आया हूँ, ये थोड़ा दूर नहीं था, ये करीब ही था। तो मेरे ये सामान, गन्स की गोलियाँ वगैरह सारा सामान मुझे यहाँ से मिल रहा है। तो मैं वीडियो को ऑन कर दिया और मेरी गाड़ी मैंने गैराज में खड़ी कर दी है। दिखाता हूँ, मेरी गैराज में गाड़ी खड़ी है। सही किया ना, इस तरह किसी को पता नहीं चलेगा। और एक गाड़ी मुझे और नज़र आ रही है, पता नहीं इसमें कितना पेट्रोल है, देखते हैं।
तो मैं ये इसको पकड़ लेता हूँ क्योंकि ये अच्छी लग रही है मुझे, क्योंकि इसके अंदर फुल दाल बनी है ना, तो ये मुझे बचा लेगी। और किसी बंदे की आवाज़ सुनी, वैसे तो यहाँ से चलना चाहिए। अब चलना जाना, यहाँ से चले जाना ज़्यादा बेहतर है यहाँ रुकने से। दूर रेडी होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे कभी भी किसी वक्त फायरिंग हो सकती है, और मैं नहीं चाहता कि मैं अभी मर जाऊँ। 45 लोग रहते हैं उसमें से एक बंदा, इसका तो फुल पेट्रोल है और सही वक्त मुझे मिला है। बात है तुम्हारे साथ से जा रहा, मुझे अभी तक ग्रेनेड नहीं मिला। यहाँ पे कहीं हो, नजर तो नहीं आ रहा। ऊपर जाके देखते हैं, ऊपर मेरे सामने कुछ है। यस, सर्टिफिकेट। अगर मैं ऊपर ना आता तो मुझे एक चीज़ नहीं मिलती। अब चल रही है गेम सही से। देखा, कैच कर ला। इसको तो मैंने पकड़ना है। कहाँ गया वो? टीम का बच्चा। गया कहाँ? हो रहा गाड़ी पे चलते हैं स्कूल लेने। मेरे घर में ये मेरी गाड़ी है, सही है, बस इसी को चलते हैं। चलो इसके पास कुछ तो होगा। एक जगह पे दो साथी होंगे दोनों। ये बड़े बदमाश होते हैं ये लोग। चलो कहाँ सामान रखा है इसने? ये रहा इसका। यार इसके जनरेट कुछ नहीं रहते, ये ऐसे लालची बंदे हैं ये। देखा, हमें भी यहाँ से चलना चाहिए। नहीं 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 नहीं, हम इससे ज़्यादा तेज हैं। हम इसको क्रॉस कर लेंगे और करते रहेंगे। अभी 30 लोग जिंदा हैं। एग्जैक्ट मेरे पीछे आ रहा है और मैं से मर नहीं सकता क्योंकि मैं हूँ हीरो। तो सेफ जोन में ये आते हैं यहाँ पे। ये जगह यहाँ पे रेड जोन ही आएगा, तो ये छत खा लेते हैं। तो यहाँ रेड जोन आके रुक जाता होता है। देखते हैं कहाँ पे गैस का मार्क, कहाँ जाना है अब। इंशाल्लाह मैं जीत जाऊंगा। Get to the safe zone. ओह, किसी का मैसेज आया। चलो अब चलते हैं। चलो अब ऐसा ऐसा ख्याल चलते हैं। देख लो गन सही वाली है ना? सही है, सही है, सही है, सही है। चलो तो मैं उनको बचा लेते हैं यार, हमारे दोस्त हैं, उनको बचा लेने में क्या होगा। पहला प्लेयर है,
नॉक हुआ है और मैं उसे बचाने के लिए जाऊंगा। देखते हैं बचता है या नहीं यार। हेलो दोस्त, सॉरी दोस्त। नहीं रखा इसमें, ऐसा कुछ कंजूस आदमी मैंने कहीं नहीं देखा। अभी 22 रहते हैं और अभी भी चांस है जीतने के। और मेरे पास चार्जिंग कितनी है? कुछ नहीं लगता यार, ऐसे कंजूस लोग हैं। बहुत लोग हैं, तो मैंने ऐसी पिटाई लगानी है। हो जाएगा, हो गया। बाय बाय। नंबर 2। हमें क्या करेंगे जब ये इनको मिलेगा तो सामान हमको तो मिले हैं हमको साथी पूरे। हो। सामान दे क्या है? मेरा बैग तो फुल हो गया, अब मुझे और नहीं चाहिए। तो 12 लोग बच गए हैं और 30 मिनट की वीडियो से कम कह नहीं सकते। चांस बहुत कम है कि 30 मिनट से छोटी वीडियो हो ही नहीं सकती। पबजी की जो गेम है उसमें 6 मिनट्स एक्स्ट्रा लग गए हैं, तो उसका मेरा कसूर नहीं, क्योंकि एकदम सुरली का तो मज़ा नहीं आता। बिना चिकन तो लेने का मज़ा ही कुछ और है। पीछे बैठेंगे और देखेंगे कहाँ पे है भाई साहब, कहाँ पे है। मेरे पास क्या है, कुछ भी खास नहीं है। किसने मुझे शूट किया है, कोई अच्छी बात नहीं है। तुम ऐसे शूट करते रहा तो मैं गया। ब्लड की आवाज़ आ रही थी, इनका छुपा होना चाहिए। गया, जो भी था वो गया। ये जगह खतरनाक हो गई है। अगर मैं थोड़ी सी भी मैं गया हूँ।
सबको मुबारक है, मैंने मेरा चिकन डिनर ले लिया और इस बात पे तो खुशी बनती है। मैंने कहते हैं रोज़ाना मैं मेरा चिकन डिनर लेता हूँ और लेता रहूँगा। और अब मैं आपको बता सकता हूँ कि अब मुझे बहुत खुशी हो रही है कि इस वीडियो में मैं मेरा चिकन डिनर ले लिया है। और अगली वीडियो में बताइए कि मैं कौन सी वीडियो बनाऊँ, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू एंड गुड बाय।